Good morning, students. In the previous lecture, we have discussed about the welding machine. So the diagram is in front of you. So welding machine basically consists of a welding transformer in case of a AC welding or generator in case of a DC arc welding. And two leads are there. One is known as the electrode cable and the second is the ground cable. Electrode cable is connected to the electrode and ground cable is connected to the workpiece. Electrode cable acts as the one terminal, whereas the ground cable acts as the second terminal. Now today we'll discuss about the polarity concept in arc welding. Now in polarity concept, the polarity, what is the definition of polarity? So the polarity can be defined as the type of potential given to the workpiece or electrode. So when we are using a DC power source, there are positive and negative terminals. But in case of a AC arc welding, positive and negative terminals are not fixed. That is, the terminal which is positive during one half of the cycle becomes negative in the other half cycle, like a sine wave. So this polarity concept or polarity principle is applicable only in case of a direct current power source. So there are two types of polarity, straight polarity and reverse polarity. Now first we will discuss about the straight polarity. In straight polarity, the electrode is connected to the negative terminal, whereas the workpiece is connected to the positive terminal of the direct current source. That is, the workpiece is connected to the positive, because we know that on the positive terminal approximately 2/3 of the total heat generated is transmitted to the positive terminal. Now the second polarity, that is the reverse polarity, in this the electrode is connected to the positive terminal, whereas the workpiece is connected to the negative terminal of the direct current source. So these two polarities, straight polarity and reverse polarity, are also known as electrode negative and electrode positive respectively. We can select, that is, how much total heat is required on different types of jobs. So we can weld different types of jobs according to the connection of the polarities. Next is, what is the effect of polarity? Why we are connecting this and how we are utilizing this electrode negative or electrode positive polarity? So, and this concept is only available in case of direct current power source, because we know that 66% of the total heat generated is available at the positive pole and approximately 33% at the negative pole. So for welding thin materials with direct current, the work is made negative because less heat is required for melting it to bring it to the plastic stage or fusion state required for welding. But when we are welding heavy materials, electrode is made negative and the workpiece is made positive. So we can utilize this more heat at the positive terminal to weld the heavy materials or thick materials.
But this concept is not applicable with carbon arc welding. This is the exception. Carbon arc welding में carbon rod को हमेशा negative बनाया जाता है. This is the exception. So I hope you have understand it. Now next topic is about current and voltage regulation in arc welding. Now the AC power supply mains at 400 to 440 volts for industrial use and in our homes approximately 220 volt supply is available. As far as the AC arc welding is concerned, if we remember that we are using a welding transformer, because in AC arc welding we just required 80 to 100 volt for striking, or you can say starting the arc, but approximately 2/3, or you can say less than half, that is 30 to 40 volt is just required for maintaining the arc in case of a AC arc welding. If we talk about the DC arc welding, then 60 to 80 volt is required for striking the arc, and very much less value, that is 15 to 25 volt is required for maintaining the arc in case of a DC arc welding. So these values we have to remember. And one more thing, that in case of a AC arc welding, there is no fixed polarity at the terminals, because after every half cycle the workpiece, the polarity, you can say the polarity gets changed. And the alternating current acquires zero value two times in each cycle. So at that particular moment, the potential difference between the terminals is zero, and hence a higher voltage is required to maintain the arc at this moment. So the important values are for AC arc welding, that is striking the arc is 80 to 100 volt, and for maintaining the arc is approximately 30 to 40 volts. And in case of a DC arc welding, for striking the arc the voltage required is 60 to 80 volt, and for maintaining the arc is 15 to 25 volt. I hope you will understand it. Next we will discuss about the electrodes means how we are classifying it. You can see on your screen that first the definition of the electrode is given. So an electrode is a metallic or non-metallic wire rod which is used as a terminal or terminals in an electric circuit to produce an electric arc. ये हमारे पास दो elements होते हैं, एक वर्क पीस और एक इलेक्ट्रोड. तो जिसको हमने बोला था इलेक्ट्रोड, वो हमारे पास दो तरह के होते हैं. एज यू कैन सी फ्रॉम द फिगर, कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड्स, एंड सेकेंड वन इज द नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड. इन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड वी फर्दर क्लासीफाई देम एज बेयर इलेक्ट्रोड्स, मीन जिसके ऊपर कोई कोटिंग नहीं है, एंड फ्लक्स्ड और लाइटली कोटेड, इसके ऊपर बहुत हल्की सी कोटिंग होगी, एंड द थर्ड वन इज हैवीली कोटेड. तो ये तो हैं हमारे कंज्यूमेबल टाइप के. फिर आते हैं नॉन कंज्यूमेबल. नॉन कंज्यूमेबल मतलब कि जो वेल्डिंग के दौरान हमारे वेल्डिंग
जॉइंट का हिस्सा नहीं बनेंगे, इलेक्ट्रोड हमारा वैसे का वैसा रहेगा। तो ये भी हमारे पास दो तरह के हैं, मेटालिक इलेक्ट्रोड्स एंड नॉन मेटालिक इलेक्ट्रोड्स। मेटालिक इलेक्ट्रोड्स में हम यूज़ करते हैं टंगस्टन मटेरियल, जो कि हमारा टिग वेल्डिंग में यूज़ किया जाता है, गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग या टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग में। और दूसरे तरह के हैं नॉन मेटालिक इलेक्ट्रोड्स, जो कि कार्बन या ग्रेफाइट के बने होते हैं। तो फर्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट दिस कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड्स, कि वो इलेक्ट्रोड्स जो वेल्डिंग ज्वाइंट का हिस्सा बनेंगे और कंज्यूम होंगे और हमें बार बार रिप्लेस करना पड़ेगा उनको। तो इसकी डेफिनेशन भी ऐसी आएगी कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड्स की, इट सर्व्स द पर्पस ऑफ फिलर रोड एज वेल एज द हीट इनपुट टू द ज्वाइंट। फिलर रोड की तरह काम करेंगे और सेकंड टर्मिनल की हीट हमारी ज्वाइंट को सप्लाई करने में मेजर रोल प्ले करेंगे। जब हम आर्क ऑब्टेन करते हैं इस कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड से, द वेल्ड मेटल एंड द टिप ऑफ द इलेक्ट्रोड गेट्स मेल्टेड अंडर द आर्क, द मोल्टन मेटल फ्रॉम द इलेक्ट्रोड एंड द बेस मेटल जिसको हम वेल्ड कर रहे हैं गेट्स मिक्स्ड अंडर द आर्क एंड प्रोवाइड्स द नेसेसरी ज्वाइंट, और ज्वाइंट बन जाता है। सो इन दिस प्रोसेस वंस द आर्क इज इनिशिएटेड, जैसे ही हमारी आर्क स्ट्राइक होगी स्टार्ट होगी, इलेक्ट्रोड इज कॉन्टीन्यूसली कंज्यूम्ड। आई बार बार बोल रहा हूँ कि कॉन्टीन्यूसली कंज्यूम होगा। और इसमें सबसे खास बात यह है कि इलेक्ट्रोड का मटेरियल वही होगा जो कि बेस मेटल का होगा या पेरेंट मेटल का होगा, कि इट मस्ट हैव द सेम कंपोजिशन एज दैट ऑफ द बेस मेटल। सो ये भी हमारे पास तीन तरह के हैं, बेयर इलेक्ट्रोड्स, फ्लक्स्ड और लाइटली कोटेड एंड हैवीली कोटेड। तो पहले हम लेंगे बेयर इलेक्ट्रोड, ऐसे इलेक्ट्रोड जिनके ऊपर कोई फ्लक्स की कोटिंग नहीं है, इनको हम स्ट्रेट पोलैरिटी से ही यूज करते हैं और ये हमारे स्टिक या रॉड की फॉर्म में होते हैं और ये हमारे ऑटोमेटिक वेल्डिंग में कॉन्टीन्यूस वायर की फॉर्म में भी हो सकते हैं और इनमें हमें फ्लक्स एडिशनली एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ता है। फ्लक्स क्यों यूज़ करते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे। तो इन केसेस में जब हम बेयर इलेक्ट्रोड यूज़ करते हैं कि जिसके ऊपर कोई कोटिंग नहीं है फ्लक्स की, उनको हम बेयर इलेक्ट्रोड्स बोलते हैं। और ये इलेक्ट्रोड जनरली रॉट आयरन और माइल्ड स्टील को वेल्ड करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। अगर इनमें हमें कोटिंग की कवरिंग की जरूरत पड़े तो फ्लक्स हम एक्स्ट्रा सप्लाई करते हैं। सेकंड कैटेगरी आती है लाइटली कोटेड इलेक्ट्रोड्स, कि जिनके ऊपर ऐसे इलेक्ट्रोड जिनके ऊपर बहुत ही हल्की सी, यू कैन से दैट 1/10 of a millimeter की कोटिंग रहे, किसकी फ्लक्स की कोटिंग रहे और इसकी कोटिंग का वेट अप्रॉक्सीमेटली 1-5% होता है इलेक्ट्रोड के वेट का। तो बहुत हल्की सी कोटिंग रहती है इसलिए इसका नाम है लाइटली कोटेड इलेक्ट्रोड्स। और बट इसका रीज़न भी ये रहता है कि हम इसको ज़्यादा क्रिटिकल स्ट्रक्चर्स को वेल्ड करने के लिए यूज़ नहीं करते। थर्ड कैटेगरी है हैवीली कोटेड इलेक्ट्रोड्स। हैवीली कोटेड इलेक्ट्रोड्स कि जैसा कि इसका नाम है कि इन इलेक्ट्रोड्स में फ्लक्स की हैवी कोटिंग रहती है और फ्लक्स की कोटिंग की लेयर अप्रॉक्सीमेटली 1-3 mm होती है और फ्लक्स की कोटिंग का वेट अप्रॉक्सीमेटली 15-30% इलेक्ट्रोड के वेट का, 15-30% कोटिंग का वेट रहता है।
और ये कोटिंग जो हमारी होती है जनरली ब्रिटल होती है, इसलिए जनरली ये इलेक्ट्रोड जो होते हैं स्टिक की फॉर्म में होते हैं, और ये कॉन्टीन्यूअस और ऑटोमेटिक में भी यूज़ किए जा सकते हैं जब इनकी ये इलेक्ट्रोड हमारे कॉयल की फॉर्म में होते हैं। सो दिस इज़ ऑल अबाउट दिस हैवी कोटेड इलेक्ट्रोड्स। तो हमने तीन तरह के कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड्स डिस्कस किए, बेयर इलेक्ट्रोड्स, लाइटली और कोटेड इलेक्ट्रोड्स एंड हैवीली कोटेड इलेक्ट्रोड्स। नाउ अब सेकंड कैटेगरी थी हमारे पास नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड्स, कि ऐसे इलेक्ट्रोड्स जो वेल्डिंग जॉइंट का हिस्सा नहीं बनेंगे, वेल्डिंग करने से पहले और वेल्डिंग करने के बाद ऐसे के ऐसे ही रहेंगे। तो ऐसे इलेक्ट्रोड्स को हम बोलते हैं नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड्स। और ये मैंने कहा कि एक तो टंगस्टन के बने होते हैं, कि जो कि टिग वेल्डिंग में यूज़ करते हैं, या टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग, और या होते हैं कार्बन और ग्रेफाइट की, जो कि नॉन मेटालिक इलेक्ट्रोड्स बोला जाता है इनको। इनमें फिलर मेटल एक्स्ट्रा ऐड किया जाता है। इनमें से जो दो हैं हमारे कार्बन और ग्रेफाइट के इलेक्ट्रोड्स, वो हम जनरली डीसी आर्क वेल्डिंग में यूज़ करते हैं, और टंगस्टन जो इलेक्ट्रोड्स हैं वो दोनों एसी और डीसी दोनों तरह की आर्क वेल्डिंग में यूज़ कर सकते हैं। और जैसा कि इसका नाम है नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड्स, तो वर्चुअली दे आर नॉट कंज्यूम्ड। आर्क लेंथ, इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आर्क लेंथ रिमेन्स कॉन्स्टेंट, आर्क की लेंथ जो है चेंज नहीं होती, ऑलमोस्ट वर्चुअली कॉन्स्टेंट रहती है। द नेक्स्ट टॉपिक इज़ अबाउट फंक्शंस ऑफ कोटिंग। मैंने बात बार बार करी कि इलेक्ट्रोड के ऊपर कोटिंग रहती है फ्लक्स की, तो इस कोटिंग का क्या फंक्शन है, क्यों अप्लाई करते हैं, तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। ये आपकी स्क्रीन पे नज़र भी आ रहा है कि फंक्शंस ऑफ कोटिंग, तो 10 पॉइंट्स दिए हुए हैं, एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। कि सबसे पहली बात तो ये है, इट प्रोवाइड्स ए प्रोटेक्टिव स्लैग ओवर हॉट मेटल। हॉट मेटल के ऊपर प्रोटेक्टिव स्लैग, ये फ्लक्स क्या करते हैं कि फ्लक्स बेस मेटल की इम्प्योरिटी से रिएक्शन करके उनको हल्का बना देते हैं, और उनके सरफेस के ऊपर, जॉइंट के सरफेस के ऊपर तैरने लगते हैं और उसको कवर कर देते हैं। कवर किससे करते हैं? एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन से, हाइड्रोजन से, नाइट्रोजन से, ताकि उसकी ऑक्सीडेशन ना हो। ठीक है, तो सेकंड पॉइंट यही था हमारा, इट प्रोवाइड्स ए प्रोटेक्टिव गैशियस एटमॉस्फियर टू प्रिवेंट पिकअप ऑफ ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन बाय द मोल्टन मेटल। थर्ड है, इट इम्प्रूव्स आर्क स्टेबिलिटी। नेक्स्ट है, इट एक्ट्स एज ए डी ऑक्सीडाइजर, की ऑक्सीडेशन नहीं होने देगा ये। फिर कहता है, इट प्रोवाइड्स फ्लक्स विच हेल्प्स टू रिमूव ऑक्साइड्स एंड अदर इम्प्योरिटीज फ्रॉम द मोल्टन वेल्ड मेटल। ये मैंने पहले भी एक्सप्लेन करा। फिर कहता है, इट इंक्रीजेज डिपोजिशन एफिशिएंसी। नेक्स्ट कह रहा है, इट एड्स, सबसे इम्पॉर्टेंट, इट एड्स एलॉयिंग एलिमेंट्स, कि जॉइंट वेल्डिंग जॉइंट की स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करते हैं। कुछ ऐसे एलिमेंट्स भी हम फ्लक्स में डाल देते हैं कोटिंग में, कि वो गर्म होने के बाद वेल्डिंग जॉइंट का हिस्सा बन जाते हैं, उसकी कुछ मैकेनिकल यू कैन से प्रॉपर्टीज इम्प्रूव हो जाती हैं। इट स्लो डाउन्स द कूलिंग रेट ऑफ वेल्ड टू प्रिवेंट हार्डनिंग, की जॉइंट को धीरे धीरे ठंडा होने देता है, ताकि उसकी एकदम कूलिंग होने से हार्डनिंग ना हो जाए। ये भी अच्छा पॉइंट है। एंड कोटिंग्स आर नॉर्मली इंसुलेटर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, भी इसमें से इलेक्ट्रिसिटी
बैड कंडक्टर्स हैं ये इलेक्ट्रिसिटी के, यू कैन से इंसुलेटर्स. तो इट परमिट्स द यूज ऑफ इलेक्ट्रोड्स इन नैरो ग्रूव्स, कि नैरो ग्रूव्स हैं वहाँ पर भी हम वेल्डिंग कर सकते हैं. सो दिस इज ऑल अबाउट द इलेक्ट्रोड्स एंड फंक्शंस ऑफ कोटिंग्स. दिस इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स, फंक्शंस ऑफ कोटिंग्स. थैंक यू, आई होप यू हैव अंडरस्टैंड इट. मीट यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू.